click to subscribe to the channel and then press the bell icon to get regular updates of videos, live sessions, and important seminars. Good evening, all of you. I have met at least one of you before this. And how many of you have already appeared? Zeroth attempt. How many of you have not appeared for the examination? Okay. And how many of you have appeared at least once? At least twice? So, okay. And how many of you are sure that you want to take math optional? And how many of you want to decide after this talk whether to take math or not? Okay. So what I'll do, we can do two, three things. Let me just set the agenda. So syllabus coverage. Second, math as an optional. How to perform. During those 3 hours. And if you want to ask any question, you can ask the question during the talk or after it. And if you want any particular topic to be covered, normalization, for example. Normalization is a very commonly asked question that I get whenever I talk to someone. If you want some other topic to be covered, please tell me, I'll cover that also. Okay. So let's start with math as an option. Syllabus, let's start with math as an optional. So this is for those people who have not taken math yet. How many of you who have not taken, who are not very sure? Three, four. Okay, only three or four of you. So math is, am I wearing, yes, sahi se pehen rakha maine. Thoda dheela sa. No, ye thoda dheela sa lag raha hai actually, isliye. So math, take it from me, is a very good optional. Good optional. Say, I mean, good optional, say, I mean, you can score very good marks in mathematics. The disadvantage, if any, of mathematics is that you have to put in a lot of hard work. Okay. Mathematics, I guess, is one of the lengthiest optional. It has got 13 chapters. But if you do those 13 chapters, if you do those chapters well, I think 350, 300 is very easy. Even 350 is not that difficult. And if you score 350 in the optionals, you have a lot of leeway in the GS papers. So you have the liberty of not scoring that well in GS. That is, you can ignore GS a little bit, GS or SA, and make up for it, more than make up for it, using your optional. And mathematics is one of the better optionals regarding the marks, at least for the past 2-3 years. I think the highest marks across all optionals has been going from mathematics. So mathematics is, at least I'll say, that it's a very good optional. The only drawback being that you have to put in a lot of hard work. If you want to ask any other thing regarding math as an optional, please go ahead. Then the syllabus. The syllabus has got 13 chapters. Linear algebra being one of the easier chapters, abstract algebra being one of the tougher chapters, fluid mechanics being one of the tougher chapters. I would say, if you have got time, you should cover all 13 chapters. I, for example, could not cover fluid dynamics. And for that, I got a question in paper 2, which I had to miss. Means I could have scored better had I covered that chapter. So for people who have time at their hand, try to cover all chapters. And math, because it's such a scoring option, it will more than it will reward you for more than what you've worked for. If you put in 100 units of energy into math, it will give you 200 units of output. That is for sure. Apart from that, if you have any particular question regarding any particular chapter, you can ask me.
रिजिड एंड फ्लूइड कैसे करना है, मतलब व्हाट इज योर बैकग्राउंड, एमएससी में क्या कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा है आपने? प्योर मैथमेटिक्स. आपने फ्लूइड रिजिड और ये स्टैटिक्स डायनेमिक्स भी नहीं किया होगा, लेकिन दीज आर वेरी इजी चैप्टर्स एक्चुअली. तो द ओनली थिंग इज कि व्हाट हैपेंड, आई एम एन इंजीनियर, आई हैव एन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड. व्हाट वी यूज्ड टू डू कि स्टैटिक्स डायनेमिक्स तो 11th 12th में किया है, तो वी विल डू इट एट द एंड, और वो एंड कभी आता नहीं था. और फ्लूइड्स तो हमने इंजीनियरिंग में किया है, तो वो एंड में करेंगे, और वो कभी एंड आता नहीं था. टेक द बुल बाय द हॉर्न, शुरुआत कर दो. मतलब टफर चैप्टर जो है ना, एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा, फ्लूइड, स्टैटिक, रिजिड, और ये एक और जो डायनेमिक्स बचा वो, दीज आर इजी चैप्टर्स. द ओनली थिंग, कृष्णा सीरीज की बुक ले लो या किसी स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल ले लो. इफ यू थिंक इट इज वेरी डिफिकल्ट, तो क्या करो, व्हाट आई यूज्ड टू डू, आई यूज्ड टू से कि मैं पहले 25 एग्जांपल्स करूंगा किसी भी चैप्टर के, 25 एग्जांपल्स. कृष्णा सीरीज में फॉर एग्जांपल आई विल डू 25 एग्जांपल्स. अगर उसमें 150 एग्जांपल्स हैं, अच्छा, इज देयर एनीवन हु डज नॉट अंडरस्टैंड हिंदी? इज देयर एनीवन हियर हु डज नॉट अंडरस्टैंड हिंदी? तो आई कैन स्पीक इन हिंदी देन. तो अगर 150 एग्जांपल्स हैं, कृष्णा सीरीज में कई सारे एग्जांपल्स होते हैं और कई बार थक जाते हैं करते करते, सिमिलर टाइप के भी एग्जांपल हैं, तो यू मेक योर पर्सनल गोल, आई विल डू 30 एग्जांपल्स. जब मैं पहली बार कर रहा हूँ, आई विल डू 30 एग्जांपल्स. फिर नेक्स्ट टाइम रिवाइज करो, 30 तक अगर आराम से हो गया, तो डू 10 मोर, डू 20 मोर, 30 मोर. यू कैन बिल्ड अप ऑन इट. व्हाट विल यू, व्हाट दिस विल डू इज, इट विल गिव यू अ डिसेंट कवरेज ऑफ द सिलेबस. सो इफ अ moderate to easy question is asked in the examination, you'll be able to do it. If a very difficult question is asked, you may not be able to do it. But that is a chance we are willing to take. You cannot ensure that you do all questions every time. Kabhi bahut difficult question aa gaya to chhod do. Theek hai. Chhodne ke liye to you can leave abstract algebra also and complex numbers also. Lekin it is not advisable. I would not advise you, because why I am saying this is the cost to out, the input to output ratio is very good for mathematics, all chapters, especially this fluid or ye rigid vagaira. So why would you waste time in GS paper 2? Wo utne hi mehnat mein 2 number extra karoge, yahan pe utni mehnat karoge to 30 number extra aa jayenge. So I think you should go for this. On the whole, agar mathematics padha hai to problem kya hai, maximization problem hai, marks, total sum of marks maximize karna hai. तो वाई वुड यू वो सब ऑप्टिमल जगह पे क्यों लगाना है मेहनत? मेहनत यहाँ पे लगाओ जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट आए. आई वुड नॉट एडवाइज. स्टिल कई बार, क्योंकि द मैथ सिलेबस इज सो लेंथी, तो समटाइम्स यू आर फोर्स्ड टू लीव सम चैप्टर्स, तो देन यू कैन डेफिनेटली, तो यू डिसाइड फॉर योर ओन. छोड़ दो दो चार, या पूरा डायनेमिक्स मत छोड़ो, बीच में एक दो सर्कुलर ऑर्बिट्स ऑर्बिट्स कुछ छोड़ दो. तो उस फ्लूइड डायनेमिक्स एक चैप्टर नहीं ना, फ्लूइड डायनेमिक्स के अंदर सब चैप्टर्स हैं, तो उसमें जो ज्यादा डिफिकल्ट लगता है उसको छोड़ दो, जो कम डिफिकल्ट लगता है वो कर लो. फ्लूइड डायनेमिक्स का जो स्ट्रीम लाइन्स वगैरह है, जो शुरुआत होता है, वेरी इजी. अगर वो छोड़ के जा रहे हो तो दैट इज सुसाइड. अगर 10 नंबर का क्वेश्चन आएगा, स्ट्रीम लाइन निकालो एंड यू डोंट नो हाउ टू डू इट, तो यू आर नॉट अ वेरी सीरियस कैंडिडेट. तो इट इज अ मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम है. थिंग्स दैट आर इजी डू देम फर्स्ट. जो डिफिकल्ट चीजें उनको छोड़ दो, कोई बात नहीं. अगर आ ही जाएगा क्वेश्चन, फॉर एग्जाम्पल सेकेंड पेपर में आई लेफ्ट 30 मार्क्स क्वेश्चन छोड़ा होगा मैंने, तो व्हाट ऑफ दैट, आई स्टिल गॉट गुड मार्क्स. सबके लिए टफ था. तो आई वुड एडवाइस कि कम से कम छोड़ो, और जो अगर छोड़ो भी तो पूरा पूरा फ्लूइड मत छोड़ो. फिर उसमें जो वॉर्टेक्स मोशन वगैरह है, अगर डिफिकल्ट लगता है तो वो छोड़ दो. मतलब आई डिड नॉट कवर फ्लूइड, सो आई थिंक वॉर्टेक्स मोशन इज परहैप्स डिफिकल्ट, मे बी इट इज नॉट. सो दैट इज फॉर यू टू डिसाइड. ठीक है, और बताओ, और कुछ सिलेबस? कृष्णा सीरीज इज गुड. कृष्णा सीरीज या कोई स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल? हाँ यार, मॉडर्न अलजेब्रा, दिस इज योर फर्स्ट अटेम्प्ट. कितना अटेम्प्ट दे दिया पहले? व्हेन हैव यू स्टार्टेड? यू आर स्टिल वेरी न्यू, दैट इज व्हाई यू आर आस्किंग. मॉडर्न अलजेब्रा, व्हाट आई हैव फेल्ट इज मॉडर्न अलजेब्रा इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक. बाय द टाइम यू गेट अ हैंग ऑफ इट, इट बिकम्स रियली इंटरेस्टिंग. इट्स लाइक सॉल्विंग पजल्स. It is not even work. The only problem with modern algebra is the kind of mathematics that we have been taught since childhood is very different. Humne 2 plus 2, 4 kiya hai. Hume groups nahi pata, hume rings nahi pata, fields nahi pata. So for these things to get inside you, ek to hota hai padhna, ek to hota hai samajhna. It takes time to gain familiarity. To modern algebra tough lag raha hai, to start
studying it. Ek baar mein nahi samajh mein aayega, do baar mein nahi samajh mein aayega, lekin by the time you have revised it for 3 or 4 times, by the time you get a hang of this thing, ki what is a group, thoda feels hi aane lage, then you will find it interesting, bhoologe bhi nahi. So do it again and again. If it is difficult, to question mark kar lo, ki ye question to mujhe difficult lagta hai. And that should be a prestige issue, ki agli baar fir se karna hai. Agli baar fir se nahi hua, fir se mark kar lo. Lekin kabhi na kabhi hona chahiye, maybe 5 times ke baad, maybe 10 times ke baad, hona chahiye. कितने क्वेश्चंस थे यार, ये तो मैंने कभी याद भी नहीं, जब मैं प्रिपरेशन में था तब भी याद नहीं किया था. नहीं नहीं, ऐसे अब तुम ऐसे देखते हो क्या कि कितने 120 थ्योरम है, 100 मतलब हाउएवर मेनी थ्योरम्स. हां हां, फ्रॉम वेयर? अच्छा, व्हिच ईयर आर यू इन? फाइनल ईयर, थर्ड ईयर. मतलब तो देखो, मतलब आई ऑनेस्टली डोंट नो, मतलब मैं मजाक नहीं कर रहा था, आई डोंट नो कितने मेरे तो एब्स्ट्रैक्ट क्या किसी भी चैप्टर में याद नहीं है कि कितने थे, और जब मैं एग्जाम देने जा रहा था तब भी नहीं आते कि कितने थ्योरम्स हैं. लेकिन उससे क्या फर्क पड़ता है कितने थ्योरम्स हैं? अच्छा, मतलब मे बी आई एम नॉट एबल. हाँ, देखो एक्चुअली क्या है, जो मैथमेटिक्स हम कॉलेज में पढ़ते हैं और जो यूपीएससी में है, थोड़ा सा डिफरेंट है. जैसे मेरा भी एक दोस्त हुआ करता था जो डीयू के किसी कॉलेज, आई एम नॉट श्योर कौन से कॉलेज में था एग्जैक्टली, तो ही यूज टू से, आई यूज टू आस्क हिम कि हाउ इज डीयू मैथमेटिक्स डिफरेंट, हाउ इज योर मैथमेटिक्स कोर्स डिफरेंट फ्रॉम यूपीएससी मैथमेटिक्स. तो शायद ऐसा है, आई डोंट नो व्हाट योर एग्जैक्ट सिलेबस इज, शायद ऐसा है कि यू आर वेरी प्रूफ सेंट्रिक, योर कोर्स इज वेरी प्रूफ सेंट्रिक. यूपीएससी सीएसई एग्जामिनेशन इज नॉट दैट प्रूफ सेंट्रिक. ठीक है, तो इवन इफ यू डोंट लर्न ऑल द प्रूफ्स, अगर मेन मेजर मेजर प्रूफ भी देख लेते हो, इट शुड सफाइस. एट द एंड ऑफ द डे क्या होगा, दो प्रूफ्स आ जाएंगे, 10 नंबर के, 15 नंबर के, छोड़ देना. तो डोंट वरी कि कितने थ्योरम्स हैं, मतलब यू शुड नो द थ्योरम्स, यू शुड नो हाउ टू अप्लाई देम, और मेजर थ्योरम्स के प्रूफ देख लेना, जो मेजर मेजर चीजें हैं. बहुत छोटी मोटी चीज तो वहीं भी, वहां अगर कुछ ऐसा आ गया तो वहां प्रूफ कर लेना, अगर इतना डुएबल है, अगर नहीं है तो सबके लिए वही. नहीं नहीं, उतना दैट वे यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम वाला जो मैथ है ना, इट्स बेटर, उतना क्रैमिंग नहीं करना पड़ता है. मतलब इफ यू नो द थ्योरम्स, इफ यू नो हाउ टू सॉल्व क्वेश्चंस, इट यूजुअली सफाइसेज. एक दो प्रूफ्स अगर आ जाते हैं, तो मेजर वाले अगर आते हैं, तब तो यू शुड ऑफ कोर्स रिमेंबर मेजर प्रूफ्स, प्रीवियस ईयर्स हो, या जब चैप्टर पढ़ते हो तो तुम्हें समझ में आता ना कि ये मेजर प्रूफ है, ये मेजर, ये सब तो आना चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दैट, छोटे मोटे अगर कोई ऑब्सक्योर सा प्रूफ देते हैं, तो फॉर एवरीवन इट विल बी डिफिकल्ट, छोड़ देना. देखो, sometimes if they ask, of course there are questions where you have to prove on your own. Of course there, कई बार standard proofs भी आ जाएंगे, लेकिन standard proofs, देखो real analysis में कई बार जो proofs होते हैं, it gets very involved, very difficult kind of mathematics, और चार पेज में proof जा रहा है. अगर उस type का लग रहा है, if it is irritating you, तो छोड़ देना. If ऐसा proof है जो आज रट भी लिया तो कल भूल जाएंगे, तो छोड़ देना. मतलब see, at the end of the day, on an average you have to do good, do well. एक दो छूट भी जाएगा तो इट्स नॉट अ बिग डील. ठीक है, आप कुछ बोल रहे थे. रियल राय सिंघानिया करके एक बुक आती थी, अगर राय सिंघानिया या सिंघानिया, राय सिंघानिया आई गेस, दैट इज गुड. बुक्स के अलावा अगर कोई स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल इफ यू कैन गेट, यूजुअली बेटर, क्योंकि यहाँ पे मतलब स्टैंडर्ड कोचिंग्स में एक टीचर बैठ के आपके लिए क्वेश्चंस अलग से छांट लेते हैं, तो इंस्टेड ऑफ डूइंग 50 क्वेश्चंस, आप शायद 10 क्वेश्चन में आपका काम चल जाए. और कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे कोचिंग मटेरियल देखा और यू आर नॉट सेटिस्फाइड, देन यू गो फॉर अ बुक, क्योंकि बुक बहुत वास्ट होगा. अगर हर टॉपिक में आप बुक करने लगे, यू वोंट हैव इनफ टाइम. एक तो गैलियन यूज किया था, गैलियन इज अ वेरी स्टैंडर्ड बुक. हाँ, लेकिन गैलियन मतलब इज नॉट लिमिटेड, गैलियन इज अ वेरी वास्ट बुक. अगर आपने गैलियन कर लिया तो आई डोंट थिंक उससे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत है. लेकिन अगर गैलियन नहीं कर पाते हैं, मतलब क्योंकि गैलियन का सलूशन भी आता है इंटरनेट पे, गैलियन का सलूशन अवेलेबल है, शायद ऑड नंबर्ड क्वेश्चन के सलूशन अवेलेबल हैं, देख लेना. कुछ गैलियन का सलूशन भी अवेलेबल है इन, क्योंकि गैलियन इज अ वेरी वास्ट बुक, करने के टाइम बहुत चाहिए. इफ़ यू आर नॉट एबल टू डू गैलियन,
कृष्णा सीरीज की भी बुक्स आती हैं, अदरवाइज यू कैन गो फॉर एनी स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल। फ्लूइड तो किया ही नहीं था वैसे फ्लूइड कैन यू कैन गो फॉर राइजिंग अनिया या फिर स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल। ठीक है, एनी अदर क्वेश्चन? ठीक है, तो सिलेबस पार्ट ये था। तो आई वुड से कि एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा इज वेरी इंपॉर्टेंट, एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा मत छोड़ना। बहुत सारे टॉपिक्स बहुत ईजी है, जस्ट एक बार मैं देख लेता हूँ कौन कौन से चैप्टर्स है। ये मुझे याद करा था मैंने कि ये बताऊंगा कि ये चैप्टर तो छोड़ना मत। लीनियर अलजेब्रा इज वेरी इजी। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कैन सीम टू बी डिफिकल्ट क्योंकि 3D में हो जाता है वो, जब एलिप्सॉइड का इंटरसेक्शन हो रहा है किसी प्लेन के साथ। ऑल दिस सीम्स वेरी डिफिकल्ट बिकॉज इट इज डिफिकल्ट टू इमेजिन। हम हमेशा मैथ ऐसे करते हैं कि जब तक हम इमेजिन नहीं कर पाएंगे तब तक हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे, विच इज अ हैंडीकैप, बट स्टिल दैट इज हाउ वी फंक्शन। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में प्रैक्टिस कर लोगे अगर टिपिकल क्वेश्चंस को कई बार, तो इट विल डू। मतलब फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्वेश्चंस छूटेंगे नहीं। मतलब और यूपीएससी में आई हैव सीन कि स्टैंडर्ड से क्वेश्चन आते हैं। मतलब ऐसा होगा कि इफ यू हैव डन अ सर्टेन सेट ऑफ क्वेश्चंस इन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री तो जो क्वेश्चन आएंगे मोस्ट प्रोबेबली आपके देखे हुए आएंगे कि अरे हाँ ये क्वेश्चन तो देखा हुआ है। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में अगर ठीक से मेहनत करोगे तो छूटेंगे नहीं क्वेश्चंस। वेक्टर एनालिसिस इज वेरी इजी, डायनेमिक स्टैटिक्स इज इजी, मॉडर्न अलजेब्रा मे नॉट बी इजी लेकिन कर लेना क्योंकि अगर तुम्हें क्वेश्चन पेपर का स्ट्रक्चर पता हो, यू हैव टू चूज क्वेश्चन कि आउट ऑफ 8 आई हैव टू डू दिस 5, और वो हर वाले में एक ना एक क्वेश्चन होगा ही मॉडर्न अलजेब्रा का। वो ऐसे अब पिछले 4-5 सालों में ऐसे देख रहे हैं कि यू कैन नॉट अवॉइड मॉडर्न अलजेब्रा, तो कर लेना। और जो चीज़ डिफिकल्ट लग रही है उसको तो पहले कर लेना चाहिए, तो मॉडर्न अलजेब्रा से स्टार्ट कर लो पहले। लीनियर प्रोग्रामिंग इज इजी, न्यूमेरिकल एनालिसिस कंप्यूटर प्रोग्रामिंग। इसमें एक चीज़ क्या होती है कि दे आस्क यू एल्गोरिदम्स एंड फ्लो चार्ट्स। कई बार आई हैव सीन कि बच्चे एल्गोरिदम्स एंड फ्लो चार्ट्स सोचते हैं कि ऐसे हवा हवा में ही कि कर लेंगे हो जाएगा, बिकॉज आई अंडरस्टैंड द प्रोसेस आई विल बी एबल टू ड्रॉ अ फ्लो चार्ट। दैट इज ऑल राइट एंड इट इज नॉट अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू डू ऑल्सो, लेकिन यू डोंट हैव इनफ टाइम ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन। एग्जाम में अगर आप बैठ के सोचने लगे कि एरो ऐसे जाएगा और फॉर लूप यहाँ पे लगेगा, इफ यहाँ पे लगेगा कंडीशन, यू विल नॉट बी एबल टू डू इट। व्हाट आई सजेस्ट कि जो मेजर एल्गोरिदम्स हैं उनके फ्लो चार्ट एज वेल एज जो एल्गोरिदम होता है यू शुड बाई हार्ट रिमेंबर देम। तो पहले से बना लो भले, टेक हेल्प ऑफ द इंटरनेट अगर आपके पास कोई स्टैंडर्ड बुक है। इनफैक्ट बुक की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, इफ यू अंडरस्टैंड द प्रोसेस एंड यू सिट डाउन गिव हाफ एन आवर तो आप आराम से बना सकते हैं। तो दीज फ्लो चार्ट्स एंड एल्गोरिदम्स शुड बी वेरी क्लियर। ये तो रखा हुआ मार्क्स है, अगर फ्लो चार्ट में आप गलत कर रहे हैं तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं। फ्लो चार्ट एल्गोरिदम्स तो आने ही चाहिए। जैसे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कौन से वाला पार्ट, उसमें तो कुछ ऐसा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का तो है नहीं, वो तो एल्गोरिदम वगैरह ही पूछते हैं। उतना ज्यादा करने की भी जरूरत नहीं है, मॉरिस मैनो वैनो क्या करोगे। मॉरिस इंटरनेट पे मिल जाएगा जो टॉपिक्स है ना, यू विल गेट इन ऑन द इंटरनेट। नहीं मिलता है तो स्टैंडर्ड मटेरियल में तो होता ही है। बाकी जो फ्लो चार्ट और एल्गोरिदम्स वाले पार्ट्स हैं, तो फॉर एग्जांपल 3/8 रूल, सिम्पसन्स 3/8 रूल, तो द प्रोसेस इज वेरी इजी, यू अंडरस्टैंड द प्रोसेस। आपका बैकग्राउंड क्या है, बीटेक मेटलर्जी, बट स्टिल थोड़ी प्रोग्रामिंग शायद की होगी। ठीक है, नहीं प्रोग्रामिंग इसलिए कि वो स्टेप बाई स्टेप प्रोसेस कैसे लिखते हैं ये, तो आप खुद भी बैठेंगे एंड इफ यू नो द बेसिक रूल्स ऑफ फ्लो चार्ट्स कि रेक्टेंगुलर बॉक्स कहाँ बनाते हैं, डायमंड बॉक्स कहाँ बनाते हैं, ये सब यू शुड बी एबल टू फिगर इट आउट। इवन इफ यू आर नॉट एबल टू डू दैट, ड्रॉप मी अ मेल, आई विल टेल यू कहाँ से करना है। ठीक है, रिप्रेजेंटेशन मैकेनिक्स फ्लूइड डायनेमिक्स में आई वुड से कि इसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें बहुत ईजी हैं, तो ईजी वाली चीज़ें स्ट्रीम लाइन्स, पाथ ऑफ अ पार्टिकल, ये सारा तो कर ही लेना। बाकी नावियर स्टोक्स की सिचुएशन अगर डिफिकल्ट लग रहा है छोड़ देना। जनरल लैग्रैंजेस इक्वेशन, हैमिल्टन इक्वेशंस कर लेना। हैमिल्टन इक्वेशंस कई बार छोड़ देते हैं, लैग्रैंजेस और हैमिल्टन इक्वेशन, क्योंकि डिफिकल्ट सा लगता है, लेकिन कई बार मैंने क्वेश्चन रिपीटेडली देखा है पूछा जाते हुए। इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट, एक बार समझ में आने लगेगा तो इट्स ईजी, सिंपल से क्वेश्चन आते हैं। जब एक डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आए थे, लेकिन डिफिकल्ट आएंगे तो मैंने भी छोड़ दिया था, तुम भी छोड़ देना।
complex is a good topic. Complex में भी अगर आपने अच्छे से पढ़ रखा है तो फिर क्वेश्चन छूटेंगे नहीं आपसे, complex के क्वेश्चन सारे हो जाएंगे. ये तो हुआ पढ़ाई वाला पार्ट, लेकिन ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. चक दे मूवी अगर देखी है, मैं हर टॉक में ये बोलता हूँ, इसमें भी बता रहा हूँ, चक दे में शाहरुख खान बोलता है कि वो 90 मिनट तुमसे कोई नहीं ले सकता. तो ये 3 घंटे जो हैं वो तुमसे कोई नहीं ले सकता. मेरे मैथ में हाईएस्ट आए थे या क्रॉस ऑप्शनल हाईएस्ट आए थे, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं मैथ में बहुत अच्छा था या मैथमेटिशियन बहुत अच्छा था. मेरे कॉलेज वाले सुनते थे, उनको लगता है कि यार इसके कैसे आ गया हाईएस्ट. वो इसलिए आए थे क्योंकि मैंने उन 3 घंटों में अच्छा परफॉर्म किया था. और उन 3 घंटों में कैसे अच्छा परफॉर्म करते हैं, तो यू रियली वॉन्ट टू, मतलब तुम्हें स्ट्रगल करना पड़ेगा. फॉर एग्जाम्पल आई टेल यू किस टाइप की चीज़ें की थी मैंने. एक क्वेश्चन था जिसमें ए पार्ट था और बी पार्ट था, प्रूव दिस प्रूव दिस. तो मैंने बहुत ट्राई किया ए पार्ट कैसे करते हैं, ए पार्ट कैसे करते हैं, मेरे से नहीं हो पाया. लेकिन फिर मुझे लगा कि कई बार ऐसा होता है कि ए पार्ट को यूज करके बी पार्ट प्रूव हो जाता है. तो आई डिड दैट, मैंने ए पार्ट को कि ए पार्ट से हमें ये मिलता है और आई प्रूव्ड बी पार्ट यूजिंग दिस. हो सकता है इसके 5 नंबर हो, इसके 5 नंबर हो, या इसके 7 नंबर हो, इसके 3 नंबर हो, तो एटलीस्ट ये 3 नंबर तो मुझे मिल गए होंगे ना. तो एक एक नंबर से बहुत फर्क पड़ता है. इवन एक नंबर से हो सकता है तुम्हारी सर्विस चेंज हो जाए, हो सकता है तुम्हारा कार्डर चेंज हो जाए काफी. अब आई वोंट से कि उससे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन एटलीस्ट अभी जो शॉर्ट टर्म हम देख रहे हैं मेरिट लिस्ट में हम कहाँ पे पोजीशन है, उससे फर्क, इससे फर्क पड़ा होगा. तो उस 3 घंटे में अपना वेपन नीचे मत रखना. वो 3 घंटे तो यू हैव टू परफॉर्म एंड यू हैव टू परफॉर्म एट 110%. तो इस टाइप की चीजें ना हो जाए कि अरे ये तो आता नहीं है, ये तो होता नहीं है. ठीक है, 2.5 hours में आपको जितना आता होगा आपने कर लिया होगा, लेकिन दैट हाफ एन आवर एट द एंड आई थिंक दैट विल मेक द डिफरेंस. क्योंकि अदरवाइज तो हम एक कॉमन पूल से सिमिलर टाइप के टैलेंट के लोग, सिमिलर टाइप के कॉलेजेस के लोग, सिमिलर चीजें, सिमिलर मटेरियल, सिमिलर बुक्स पढ़ के आए हैं. तो व्हाट इज द, वो फैक्टर क्या है जो हमें डिफरेंशिएट करता है? वो फैक्टर ये है कि आपने उन 3 घंटों में, आखिरी के आधे घंटे 1 घंटे में कैसा परफॉर्म किया. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. कोई डिफिकल्ट इंटीग्रल, हमारे समय भी एक डिफिकल्ट सा इंटीग्रल आ गया था. अब डिफिकल्ट इंटीग्रल आ गया तो छोड़ दोगे क्या? नहीं, मतलब हिम्मत तो नहीं हारनी है. वो इस टाइप का गामा फंक्शन का कोई इंटीग्रल आया था जिसको इंटीग्रेट करने का आर थीटा में चेंज करके, और तो ऑल दैट आई हैड टू डू इन द रफ कॉलम. यूजुअली नहीं करना पड़ता है, लेकिन अगर आ गया तो करेंगे. बिकॉज ऑन द होल एट द एंड ऑफ द डे आपको नंबर बढ़ाने हैं. वो 1 नंबर हो, 2 नंबर हो, एंड यू हैव टू फाइट फॉर एवरी सिंगल मार्क. तो ये तो याद रखना. इन 3 घंटों में कैसा परफॉर्म करोगे, ये सिर्फ मैथ के लिए नहीं, वो प्रीलिम्स में सेम लगता है, जनरल स्टडीज में सेम लगता है, ऐसे में सेम लगता है, और मैथ में तो खैर लगता ही है. तो बी वेरी अवेयर कि इस 3 घंटे में मुझे बहुत अच्छा परफॉर्म करना है. नॉर्मलाइजेशन के क्वेश्चन आते हैं कई बार. कल तुमने पूछा था शायद कि सर मैथ में तो नॉर्मलाइजेशन हो जाता है, तो लेना चाहिए मैथ की, नहीं लेना चाहिए. नॉर्मलाइजेशन का मतलब कि लोग यूजुअली बाकी ऑप्शनल वाले बोलते हैं कि मैथ तो बहुत ईजी है, तुम लोगों के बहुत नंबर आते हैं, तो तुम अगर 250 में 250 का करोगे तो तुम्हें 150 नंबर आएंगे. ठीक है, लेकिन 150 नंबर भी कम है क्या? 150 नंबर भी बहुत अच्छे हैं. तुम जाके ह्यूमैनिटीज ऑप्शनल वालों से पूछो, उनके 110 120 आ रहे होंगे. तो नॉर्मलाइजेशन होता भी है अगर. नॉर्मलाइजेशन होता भी है अगर, तो पहली चीज, इट इज नॉट अनफेयर. इट इज नॉट अनफेयर बिकॉज मैथ में 250 में से 250 अटेम्प्ट करना थियोरिटिकली पॉसिबल है. ह्यूमैनिटीज ऑप्शनल में मान लेते हैं इंग्लिश लिटरेचर कर रहा है कोई, इट इज नॉट थियोरिटिकली पॉसिबल फॉर anyone टू स्कोर 250 आउट ऑफ 250, क्योंकि एग्जैक्ट आंसर्स नहीं होते हैं. तो इट इज ओनली फेयर कि हमारे मार्क्स थोड़े कम कर दिए जाएं, तो कोई दुख वाली बात नहीं है उसमें. दूसरी बात, जिस एक्सटेंट हम सोचते हैं, जितना सोचते हैं कि नॉर्मलाइजेशन होता है, उतना एक्सटेंट का होता भी नहीं है. इवन आफ्टर नॉर्मलाइजेशन द स्कोर्स आर स्टिल बेटर ऑन एवरेज फॉर मैथमेटिक्स. तीसरी बात कि हम देखते हैं कि हाई स्कोर्स वालों के इतने आया, कम स्कोर्स वाले भी होते हैं मैथ में, उनके शायद आपको पता नहीं चल पाता होगा क्योंकि वो बताते नहीं होंगे. मैंने ऐसे लोगों को देखा है, अच्छे अच्छे लोगों को, जो बहुत कम परफॉर्म कर पाए, बहुत कम नंबर ला पाए, क्योंकि मैथमेटिक्स इज डिफिकल्ट. तो डिफिकल्ट है तभी तो कम लोग अच्छे नंबर ला सकते हैं. तो नॉर्मलाइजेशन कोई ऐसी चीज नहीं है जिससे डरना चाहिए, एटलीस्ट एट द स्टार्ट ऑफ योर प्रिपरेशन. और अगर नॉर्मलाइजेशन होता भी है तो उसमें हम तो कुछ कर नहीं सकते हैं, वो तो वैसे वो फॉर्मूला लगाएंगे, वो नॉर्मलाइजेशन करेंगे. तो डोंट वरी अबाउट नॉर्मलाइजेशन. एक और होता है बैलेंसिंग जीएस विथ मैथमेटिक्स.
Math is a lengthy optional. ये तो कोई दो राय नहीं है इसमें. It may be the lengthiest of optionals. और एक difficulty ये भी होती है math में कि math is not a very linear. ऐसा नहीं होगा कि आपने एक दिन start किया. लोग मेरे से पूछते हैं कितना time लगता है सर math करने में. ऐसा नहीं होगा कि day zero पे आपने start किया, चार महीने बाद day 120 पे आपने बोला कि अब मेरा हो गया. Math usually ऐसा होता है कि आप start करते हैं day zero पे, आप दो चार chapter करते हैं, फिर आपको लगता है आप पहला चैप्टर भूल गए, फिर आप वापस आते हैं, फिर थोड़े चैप्टर्स करते हैं, फिर दूसरा तीसरा चैप्टर भूल जाते हैं. हो सकता है ऐसे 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 करके आप जब तक मेंस हो नहीं जाता है आपका तब तक आप चलते रहते हैं. मेरा मेंस अगले दिन था तो मैं आज भी पढ़ रहा था, मेरे अच्छे नंबर आए. इसका मतलब ये नहीं था कि मेरा चैप्टर हो गया था, मुझे सब कुछ आता था. आई वॉज स्टिल स्ट्रगलिंग. अगले दिन पेपर था तब भी आज हो सकता है कि अरे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ये वाला क्वेश्चन तो मुझे आता ही नहीं है, फिर देख रहा हूँ कि इसका सोल्यूशन क्या होता है, कैसे होता है. होल लॉट ऑफ स्ट्रगल. लेकिन एट द एंड ऑफ द डे मेंस आ जाता है, आप मेंस दे देते हैं और फिर आप आराम कर पाते हैं. तो इट्स अ डिफिकल्ट ऑप्शनल क्योंकि इस टाइप का आपको रूट लेना पड़ता है. आप बार बार रिवाइज करते हैं, फिर टेस्ट में कोई क्वेश्चन आ जाता है जो आपको लगता है आपसे हो जाना चाहिए था, आपसे नहीं होता है. फिर आप सोल्यूशन देखते फिर देखा ये तो कभी देखा ही नहीं था, ये क्या, ये क्या तरीका है, ये कौन सा कॉन्सेप्ट है, फिर आप उसको. तो इट्स अ डिफिकल्ट थिंग. ऐसे ऐसे करके आप एंड तक पहुंचते हैं. अब स्ट्रगल कर रहे हैं इतना तो टाइम भी तो लगेगा उसमें. अगर आपको रिटर्न्स मिल रहे हैं, अगर किसी ने फाइनेंशियल मैथमेटिक्स पढ़ा है, फाइनेंशियल मैथमेटिक्स में है कि देर इज नो रिवॉर्ड विदाउट अ रिस्क. हर रिवॉर्ड के लिए आपको रिस्क लगाना पड़ता है. स्टॉक मार्केट में भी आप जब पैसे लगाते हैं तो आप रिस्क ले रहे होते हैं. हो सकता है वो पैसा कम भी हो जाए, हो सकता है ज्यादा भी हो जाए. तो आई एम सॉरी, ये मेरे दोस्त ने बोला था कि मैं लेक्चर के समय कॉल करूंगा, परेशान करने के लिए कर रहा है. तो इफ देयर इज अ रिस्क, देन ओनली देयर इज अ रिवॉर्ड. ठीक है, तो आप ज्यादा टाइम लगाएंगे मैथमेटिक्स में. अब ज्यादा टाइम लगाएंगे, टोटल टाइम तो उतना ही है, तो आप कहीं से टाइम निकालेंगे भी बाहर. वो टाइम कहां से निकालेंगे? वो टाइम आप जीएस से निकालेंगे या आप एसएस से निकालेंगे. तो ऑन एन एवरेज आप अगर 10 यूनिट टाइम जीएस से निकालते हैं और वो मैथ में लगाते हैं, अगर उस 10 यूनिट टाइम में जीएस आपको कुछ एक्स रिटर्न दे रहा था तो मैथ आपको 2x रिटर्न तो दे ही देगा. तो डोंट बी अफ्रेड ऑफ बैलेंसिंग दिस. इट्स अ बैलेंसिंग एक्ट, वी नो, लेकिन टाइम स्पेंट ऑन मैथ इज वर्थ वाइल. तो इसमें ज्यादा डरने वाली बात नहीं है. मैथ में 50 नंबर ज्यादा आ जाएंगे, जीएस में 20 नंबर कम आ जाएंगे, ऑन द होल विल बी विनर्स, व्हाई नॉट. इसके अलावा आप बताइए आप क्या पूछना चाहते हैं. क्लास बहुत डल लगने लग गई है मुझे. आपकी समझ में तो आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? कुछ क्वेश्चंस होंगे शायद आपके पास जो आप टेस्ट सीरीज आप ले लीजिए, स्टैंडर्ड अवेलेबल है आपके पास. आप क्लास के बाद एक बार मिल लीजिएगा, आई विल बी एबल टू सजेस्ट बेटर. मैंने तो सेल्फ स्टडी किया था, लेकिन क्या है, माय एक्सपीरियंस सेज कि टेक्निकल ऑप्शनल में इफ यू गेट एन एक्सपीरियंस्ड पर्सन हु हेल्प्स यू तो इट इज़ बेटर. मतलब क्या होता है, फॉर एग्जांपल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में देखे हुए क्वेश्चंस आते हैं. ये बात आपको कौन बता सकता है जिसने देखे हुए हैं क्वेश्चंस? आपके लिए तो सारे क्वेश्चंस नए हैं. तो इफ़ यू फाइंड समवन हु इज़ रिलायबल एंड हु हैज़ सीन एटलीस्ट 10-15 ईयर्स टाइप, तो टेक्निकल ऑप्शनल्स में इट हेल्प्स. मैंने नहीं लिया था, मुझे बाद में लगा कि अगर ले लेता तो शायद बेटर रहता. इट कैन बी बिकॉज आई हैव नॉट टेकन कोचिंग, इट कैन बी डन विदाउट कोचिंग ऑल्सो, लेकिन शायद कोचिंग लेने से थोड़ा मेहनत कम पड़ जाए. आप बताइए पीछे. मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस नहीं किए थे, मैंने कोशिश किया था करने का, दो चार साल का किया भी होगा, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला था, इस स्ट्रगल से बाहर नहीं निकल पाया था मैं तो. लेकिन इट इज एडवाइजेबल, आप अगर 10 साल के कर लीजिए तो आई थिंक, वैसे 25-25 साल के आते हैं बेट बने हुए मार्केट में, आपको इजीली मिल जाएगा. लेकिन 25 साल का कर पाना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है. अब 10 साल का वो लेके चलिए, एम लेके चलिए कि मैं 10 साल का करूंगा पिछले. अगर 10 साल हो जाता है तो वेल एंड गुड, 10 साल में तो ज्यादातर क्वेश्चंस कवर्ड ही हो जाते हैं. ठीक है, आप कुछ बोल रहे थे.
पीटी के बाद टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, जब टेस्ट सीरीज का तलवार लटक रहा होगा ऊपर तो सब रिवाइज होगा। टेस्ट सीरीज आई डिड नॉट, हाँ वो छूट जाता था हाँ, लेकिन देखो व्हाट आई डिड नीड नॉट बी द आइडियल वे टू डू इट, देयर कुड बी मोर डिसिप्लिन्ड पीपल जो उस दौरान भी रिवाइज कर रहे थे, मतलब हो सकता है कोई एग्जिस्ट करता हो, आई डिड नॉट डू इट। लेकिन आफ्टर पीटी फिर मैंने टेस्ट सीरीज ले लिया था और हर संडे को एग्जाम होता था, तो फिर जब यू हैव डेडलाइंस टू मीट तो हो जाता है, मतलब टेस्ट सीरीज इज अ गुड वे टू रिवाइज एक्चुअली। एटलीस्ट तो 24 घंटा करना चाहिए लेकिन आप बताइए ना आप कितने घंटे पढ़ सकते हैं, हो सकता है किसी के पास जॉब हो सकता है किसी के घर का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, तो इट इज नॉट अ वेरी स्ट्रेट जैकेटेड अप्रोच वही, एंड दैट वे यूपीएससी इज अ वेरी ग्रेट अपॉर्चुनिटी ऑल्सो। कोई 3 घंटे करके पढ़ के भी कर लेता है, कोई 18 घंटे पढ़ के नहीं कर पाता है, तो आप देखिए आपके पास कितना टाइम है। और उसके बाद फॉर एग्जाम्पल ये स्टैटिक भी नहीं रहता है, अगर मैं बोल दूं कि आप 4 घंटे मैथ को दीजिए और 6 घंटे जीएस को दीजिए, विल यू बी एबल टू डू इट फॉर 2 ईयर्स? आप किसी दिन 3 घंटे देंगे, किसी दिन 2 घंटे देंगे, किसी दिन 10 घंटे भी दे देंगे। इट्स अ वेरी डायनेमिक थिंग, यू हैव टू डिसाइड ऑन योर ओन। कि आपको यूजुअली एक तो होता है कि द डॉक्ट्रिन ऑफ फियर, अभी सबसे ज़्यादा डर किस सब्जेक्ट में लग रहा है, ये कैसे डिसाइड होता था कि अभी मैं 2nd चैप्टर करूंगा वापस, या लिनियर अलजेब्रा रिवाइज करूंगा, या फिर 3D कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, सबसे ज्यादा डर कौन से चैप्टर में लग रहा है? अगर लग रहा है कि मैं रियल भूल गया हूं तो मैं रियल रिवाइज करूंगा, अब उसमें जितना टाइम लग जाए, है ना। सो बाकी क्लियर है आप लोगों का? ओके, आई एक्सपेक्टेड मोर क्वेश्चंस एक्चुअली, आई एक्सपेक्टेड अ मोर लाइवली क्राउड ऑल्सो। गुड क्वेश्चन, गुड क्वेश्चन। तो हाँ पूछ लो, कंप्लीट कर लो भाई। पहली बार पर देखो एक्चुअली मैं क्या करता था, मैंने शुरुआत में तो यू जस्ट स्टडी कि हो जाए, समझ में आ जाए, क्वेश्चंस हो जाए। व्हाट हैपेंस द फर्स्ट टाइम यू स्टडी अ चैप्टर, फर्स्ट टाइम जब पढ़ते हैं एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा हो भले 3D, तो उस बार जो एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट आपके अंदर होता है वो फिर कभी नहीं आता है। तो ट्राई टू एब्जॉर्ब इम्बाइब इनटू योरसेल्फ द मैक्सिमम ड्यूरिंग द फर्स्ट टाइम यू डू इट, दैट डज नॉट मीन यू विल बी एबल टू डू इट, बट ट्राई। ठीक है, पहली बार करें कुछ 30% मान लेते हैं, अगर 100% पूरा है तो 30% यू आर एबल टू इम्बाइब। फिर दूसरी बार किया फिर चीजें भूल गए, तो दिस फॉरगेटिंग एंड देन अगेन रिवाइजिंग इज अ वेरी इंट्रेंसिक फॉर्म, इट इज अ वेरी इंट्रेंसिक थिंग ऑफ ह्यूमन लर्निंग। ये बहुत जरूरी है कि तुम भूलो और फिर याद करो, इट्स वेरी नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी। तो 2-3 बार, एटलीस्ट 3 बार तो यू डू दिस, कुछ भूला कुछ याद किया, कुछ भूला कुछ याद किया। उसके बाद 3-4 बार जब हो गया तब यू सिट डाउन, एक दिन बैठो A4 शीट लेके या कुछ नोटबुक लेके, एंड पूरे चैप्टर यू गो थ्रू द होल चैप्टर, देन यू फाइंड आउट व्हाट आर द मेजर फॉर्मूला, व्हाट आर द मेजर कॉन्सेप्ट्स, एंड व्हिच आर द क्वेश्चंस जिसमें मुझे दिक्कत आती है। जिस क्वेश्चन में दिक्कत आती है उसमें टिक लगाते रहो, अगर 3-4 टिक लग गए मतलब ये क्वेश्चन प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है, हर बार जब भी आता हूं तो दिक्कत आती है। तो 3-4 बार करने के बाद देन यू मेक योर नोट्स, वेरी क्रिस्प शॉर्ट नोट्स। नोट्स वो चीजें हैं जो आप एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ेंगे, तो उसमें आप बहुत ही प्रेशियस चीजें ही लिखेंगे, जो मेजर फॉर्मूले हैं चैप्टर के, मेजर थियोरम्स हैं चैप्टर के, मेजर प्रॉब्लम्स हैं, मेजर कॉन्सेप्ट्स हैं। कि मान लेते हैं टेस्ट सीरीज में कोई बहुत बढ़िया क्वेश्चन आया आपसे नहीं हुआ, और आपको लगा कि अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो मेरे से नहीं हो पाएगा, या आई वुड लाइक टू रिमेंबर कि एक तरीका ये भी होता है, तो जस्ट 1-2 लाइन 3 लाइन में या डायग्राम से यू राइट इट इन योर नोट्स। 3-4 पेज का हर चैप्टर का नोट्स बनाइए, उसमें लिख लीजिए, इट बिकम्स वेरी इजी टू रिवाइज। देन फिर आप उस दिन सुबह भी जब आपका पेपर है, बाकी ऑप्शनल वाले तो रिवाइज भी नहीं कर पाएंगे आप, वो तो हो सकता है एक नोटबुक हो उनके पास नोट्स का, आपके पास 20 पेज होंगे, तो आप फटफट रिवाइज करेंगे, एग्जाम में जाएंगे लिख देंगे। तो मैथमेटिक्स इज वेरी इजी टू रिवाइज वंस यू हैव डन दिस ग्राइंड, आफ्टर दैट इट बिकम्स वेरी इजी टू रिवाइज, क्योंकि फिर आपके पास 2-3 पेज के नोट्स होते हैं जो आप कर लेते हैं। बाकी प्रैक्टिस तो आप हमेशा करते ही रहेंगे, जस्ट बिकॉज यू हैव रेड द नोट्स डज नॉट मीन यू विल रिमेंबर ऑल हाउ टू डू ऑल क्वेश्चंस। तो जब भी आप कोई मान लेते हैं संडे को ही टेस्ट है और ये 4 चैप्टर आ रहे हैं, तो यू रिवाइज दो दो पेज वाले नोट्स, यू ट्राई टू अटेम्प्ट क्वेश्चंस, उससे तो आपका सारा मेमोरी
jogged up, jogged ho hi jayega, aur uske baad aap kar lijiye. So I think that should be a better, that should be the approach to making notes and revising. Baki kab kaun sa revise karna hai, ek to test series is very good, kyunki har week aapke tests honge, aapko pata rahega ye chapters aa rahe hain, to aap revise kiya karenge. Uske baad towards the end aapke full tests hone lagenge test series mein, to ho sakta hai paper 1 ka test hai is Sunday ko. Then during the week aap wo paper 1 revise kijiye, sare chapters aap book uthaiye ya material uthaiye, you do those questions and then try to figure out. Theek hai. Yaar rough space, actually I found ki UPSC mein rough space thoda kam rehta hai, to question mein bhi kar lena thoda sa, question paper mein bhi thoda kar lena, kyunki वैसे तो रफ स्पेस उसमें भी बना सकते हैं ना, आंसर शीट में भी बना सकते हो, राइट में बना लेना. अच्छा नहीं, फिर ऐसा करना, एक तो पीछे रफ स्पेस होता है लेकिन 2-3 पेज ही होता है, तो जब घर पे भी प्रैक्टिस कर रहे हो पेपर, तो ट्राई टू डू A4 शीट एक लेके बैठना रफ के लिए, एक A4 शीट पे करने के लिए. ठीक है, यूजुअली स्पेस कंस्ट्रेंट होता है, तो ट्राई टू डू एवरीथिंग फॉर्मली, जितना फॉर्मल कर पाते हो तो कर ही लो, और पीछे कम से कम रफ या क्वेश्चन पेपर पे थोड़ा सा कर लेना, रफ स्पेस की कमी रहती है. फॉरेस्ट करना है तो कर लो, आई डिड नॉट, लेकिन इफ यू हैव टाइम गो फॉर इट, लेकिन आई वोंट रिकमेंड. मतलब एक्चुअली क्या है कि करने के लिए तो यू कैन डू 25 इयर्स क्वेश्चंस, हर जगह से कर सकते हो. अगर फॉरेस्ट का भी मन है तो 5 साल का फॉरेस्ट का कर लेना इफ यू हैव टाइम, बट आई डाउट वेदर यू विल हैव टाइम और नॉट. हाँ व्हाट आई डिड अ वेरी फनी थिंग, आई केम टू ओल्ड राजेंद्र नगर, आई डिड नॉट नो एनीथिंग. The first thing that I did, I joined a test series without covering the topic. तो क्या होता था, हर संडे को टेस्ट होता था एंड आई डिड नॉट नो एनीथिंग. तो मैं ड्यूरिंग द वीक पढ़ता था, क्योंकि बहुत ही ऐसा होता है ना, तुम दोस्तों के साथ टेस्ट देने जा रहे हो, टेस्ट में 250 में से 50 नंबर आ रहे हैं, तो इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू सर्वाइव विदाउट स्टडिंग. तो आई हैड वेरी टाइट डेडलाइंस, तो मैंने तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लिया था, और वो टेस्ट सीरीज जैसे जैसे डेडलाइंस आते जाते थे, आई यूज टू कवर द सिलेबस. तो उसके चलते 3-4 महीने में एक डिसेंट कवरेज ऑफ द सिलेबस हो भी गया था. कौन से क्लासेस? उस समय प्रीलिम्स कब होता था? एक्चुअली मैं जून में आया था. हाँ, प्रीलिम्स के बाद ही शुरू होता है टेस्ट सीरीज. हाँ, तो बस वही ज्वाइन कर लिया था, प्रीलिम्स के जस्ट बाद जो टेस्ट सीरीज होता है. उस समय तक मैंने कुछ खास पढ़ा नहीं था, तो हाँ मैथ पढ़ा नहीं था, तो जब डेडलाइंस आते थे तो एक वीक होता है, संडे संडे टेस्ट हैं, तो ये आपके पास 7 दिन है पढ़ने के लिए, तो आप 7 दिन पढ़िए उस संडे को जो टेस्ट आने वाला है, फिर अगले संडे को जो आने वाला है, फिर 7 दिन पढ़िए, आप टेस्ट दीजिए. तो इसमें है कि शुरुआत में थोड़ा खराब होगा परफॉर्मेंस, लेकिन आप तो अपने लिए पढ़ रहे हैं, परफॉर्मेंस अगर खराब हो रहा है तो थोड़ा बुरा फील कर लीजिए और अगली बार अच्छा पढ़िए. नहीं नहीं, जीएस साइड पर, तभी तो मैंने मैथ की कोचिंग नहीं की, क्योंकि जीएस की कोचिंग चल रही थी, तो साथ साथ करना वाज डिफिकल्ट. यू हैव टू मैनेज, एक्चुअली इट इज डिफिकल्ट बट यू हैव टू मैनेज. एनी अदर क्वेश्चंस? आप में से किसी ने एक बार भी मेंस दिया है क्या इससे पहले? कोई बात नहीं. तो इस साल कोई अपीयर हुआ है प्रीलिम्स में? इस साल आप लोग हुए थे मैथ ऑप्शनल से ही. ठीक है, देखो मोटा मोटा दीज आर द थिंग्स. इफ यू वांट मोर आई कैन टेल यू मोर, और इफ सर वांट्स एनी अदर थिंग दैट इज रेलेवेंट, बिकॉज आई हैव टाइम, तो आई कैन कवर. हाउ मच टाइम डू आई हैव? एटलीस्ट हाफ एन आवर. My marks,
इसमें नॉर्मलाइजेशन भी डिस्कस कर लेते हैं. तो दिस इज पेपर वन एंड दिस इज पेपर टू. तो यूजुअली व्हाट यू विल फाइंड, पीपल फाइंड पेपर टू टू बी मोर डिफिकल्ट देन पेपर वन. कि पेपर टू में तो एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है, पेपर टू में तो फ्लूइड डायनेमिक्स है, तो आई फाइंड पेपर टू मोर डिफिकल्ट. तो आई अटेम्प्टेड अराउंड 235 इन पेपर वन, अराउंड 210 215 मे बी इन पेपर टू, एंड आई स्कोर्ड 182. सो वेयर इज द नॉर्मलाइजेशन? अगर मैं 210 के का अटेम्प्ट करता हूँ और 182 आ जाते हैं, तो वेयर इज द नॉर्मलाइजेशन? तो नॉर्मलाइजेशन से तो डरना नहीं है. दूसरी बात कि अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो अ टफ पेपर इज गुड फॉर यू. अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो हो सकता है आप अपने लेवल से थोड़ा कम परफॉर्म करें बिकॉज द पेपर इज टफ, लेकिन वॉट मार्क्स यू गेट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन हाउ पीपल, हाउ एवरी वन ऑन एन एवरेज हैज परफॉर्म. तो इफ द पेपर इज टफ, ऑन एन एवरेज यू विल परफॉर्म बेटर. तो ऑल दो आई परफॉर्म्ड ऑन एन एब्सोल्यूट स्केल, आई परफॉर्म्ड बेटर हियर, लेकिन एट द एंड पेपर टू हैड बेटर मार्क्स. वैसे मैथ में जो उस बार पेपर वॉज अ लिटिल टफ, तो आई अटेम्प्टेड ओनली दिस. मैथ में यू शुड एम टू अटेम्प्ट 250 आउट ऑफ 250. बहुत छोड़ो तो 240 आउट ऑफ 250, दैट शुड बी योर एम टू अटेम्प्ट. बिकॉज अगर पेपर थोड़ा इजी साइड पे आता है तो देर विल बी पीपल हु विल अटेम्प्ट 250 आउट ऑफ 250 करेक्टली, देन इट विल बी डिफिकल्ट फॉर यू टू. उसके बाद नॉर्मलाइजेशन भी होगा. नॉर्मलाइजेशन इज कि अगर बहुत ज्यादा नंबर आ रहे हैं ऑन एन एवरेज, तो ऐसा मैथमेटिक्स वाले शुड नॉट गेट एन अनफेयर एडवांटेज, विच इज फेयर ऑल्सो. तो इफ द पेपर इज ईजी देन इट्स डिफिकल्ट विदाउट, इफ यू डोंट अटेम्प्ट 250 आउट ऑफ 250. So, you should prepare yourself to attempt the whole paper. You have to choose questions. जैसे 5 questions choose करने होते हैं 8 में से. So, that is also a very tricky part. It becomes tricky when you don't know some of the questions. Then you have to optimize again. Which are the questions that I'm going to attempt? कि इसमें 35 नंबर का आता है और वो भी आई एम नॉट श्योर आता है कि नहीं आता है 30 नंबर. तो दीज थिंग्स, ये वाला प्रैक्टिस यू हैव टू डू ड्यूरिंग योर टेस्ट्स. टेस्ट्स में 3 घंटे से ज्यादा मत लेना. क्या होता है कि टेस्ट में तो नो वन केयर्स, आप अगर 5 घंटे भी बैठ के लिखेंगे तो कोई आपको भगाने तो नहीं आएगा कि आप 5 घंटे बैठ के मत लिखिए. और हम कई बार ये सोचते हैं कि क्योंकि हमने टेस्ट के पैसे दिए हैं, क्योंकि कोई चेक करने वाला है, तो क्यों मैं 8 के बदले 6 ही क्वेश्चन करके दूं. 8 के 8 देंगे, 8 चेक होके आएंगे. तो आई वुड सजेस्ट कि डोंट डू दैट, बी हार्ड ऑन योर सेल्फ. और आप 3 घंटे का टाइमर लगा के बैठिए, इनफैक्ट 15 मिनट कम का लगा के बैठिए, सो दैट यू आर प्रिपेयर्ड फॉर द फाइनल मेन्स एग्जामिनेशन. अगर आपको ऐसा लगता है कि शुरुआत के कुछ टेस्ट में यू आर नॉट एबल टू डू इट, मतलब हो सकता है 3 क्वेश्चन ही हो पाए 3 घंटे में, तो एटलीस्ट आप ये याद रखिए कि इन द 3 आवर्स दैट आई हैड, आई अटेम्प्टेड दीज मेनी क्वेश्चंस. एंड व्हेन द रिजल्ट्स कम, तो आपके अगर 180 नंबर आए हैं 250 में से, तो आप वो 180 मत समझिए, आप वही समझिए अगर मैंने 3 क्वेश्चन किया था, उन तीनों में 30-30-30 आए, तो मेरे 90 नंबर ही आए हैं, बाकी जो आए हैं वो तो एक्स्ट्रा टाइम लिया था आपने. तो एवैल्यूएट, बी ट्रू टू योरसेल्फ, ऑनेस्ट टू योरसेल्फ, सो दैट पेपर में, सी दैट इज द डिफरेंस बिटवीन एन IIT पेपर एंड अ UPSC मैथ पेपर. द थिंग इज IIT पेपर्स आर वेरी डिफिकल्ट, दे सी वेदर यू आर अ मैथमेटिशियन और नॉट, वेदर यू हैव क्रिएटिविटी और नॉट. UPSC पेपर इज अ लिटिल डिफरेंट. UPSC पेपर में द क्वेश्चन आर नॉट दैट डिफिकल्ट, मैथ पेपर की बात कर रहा हूँ, द क्वेश्चन आर नॉट दैट डिफिकल्ट. अभी भी कोई डिसेंट इंजीनियरिंग वाला स्टूडेंट होगा और वो अभी अगर क्वेश्चन खोल के देखेगा विदाउट एनी प्रिपरेशन, तो उसको लगेगा अरे ये क्या है, तो मेट्रिक्स का इन्वर्स निकालना है, ये तो साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करना है, ये तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, ये लीनियर अलजेब्रा है, ऑल दीज थिंग्स यू वुड हैव सीन ड्यूरिंग योर इंजीनियरिंग, इन योर इंजीनियरिंग करिकुलम. लेकिन what is the difficult part in the paper? The difficult part is that time limit. You have to do all these questions against a very strict clock. 3 ghante mein kar pana bahut difficult ho jata hai. Aur uske liye ye practice chahiye. Ki any which way aapko soye se jaga ke bhi agar de diya jaye question, to aapko 4 baar na sochna padega ki ye question kaise karna hai. Aapne itni baar standard books aur standard questions kar rakha hai ki aapko acha ye question isse milta julta hai, agar ye 2-3 approach mila dein, तो आई विल बी एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. दैट शुड कम इन अ जिफी. अगर आप उसमें ज्यादा सोचने लग गए इजी पेपर में, डिफिकल्ट पेपर में तो यू विल हैव टाइम, आप 1 घंटा सोचेंगे लास्ट में बैठ के, क्योंकि पेपर इज डिफिकल्ट, सबके लिए डिफिकल्ट है. इजी पेपर में अगर आप सोचने लग गए, देन
थोड़ा डिफिकल्टी हो जाएगी आपको, उसके नंबर आपके उतने अच्छे नहीं आ पाएंगे, ठीक है। यस, नहीं, देयर वाज अ क्वेश्चन अबाउट व्हाट इज द बर्नौलीज थ्योरम एंड आई डिड नॉट रिमेंबर द बर्नौलीज थ्योरम बिकॉज आई डिड नॉट कम कंप्लीट फ्लूइड। इट वॉज अ वेरी एम्बैरसिंग सिचुएशन एक्चुअली, बट यस। एंड व्हाई डिड यू टेक मैथमेटिक्स? एक्चुअली दे आर वेरी इंप्रेस्ड व्हेनेवर समवन हियर्स मैथमेटिक्स, वो फिर क्वेश्चन नहीं पूछते आपसे, ओ मैथमेटिक्स, बिकॉज दे नो कि यू हैव नॉट टेकन द इजियर वे, दे नो यू हैव टेकन द डिफिकल्ट वे। तो मैथमेटिक्स इवन आफ्टर कमिंग टू सर्विस, पीपल आस्क मी व्हाट वॉज योर ऑप्शनल, वेन एवर आई से मैथमेटिक्स पीपल आर वेरी इंप्रेस्ड। तो मैथमेटिक्स हैज दैट काइंड ऑफ, देखो मैथमेटिक्स में यू कैन नॉट ब्लफ, जीएस में भी किसी में भी अगर लैंग्वेज वाला है तो यू कैन राइट समथिंग। मैथमेटिक्स में इफ यू डोंट नो द आंसर, एक वर्ड भी लिखना डिफिकल्ट हो जाता है, व्हाट विल यू राइट? तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ब्लफ योर वे थ्रू मैथमेटिक्स, आइदर यू नो और यू डोंट। हाउ मच आइटरेशंस? एज मेनी एज दीज, डिफिकल्ट टू काउंट एक्चुअली, दैट इज व्हाट। सी क्या होता है, लीनियर अलजेब्रा इजी चैप्टर, चार पांच बार कर लिया होगा। कोई डिफिकल्ट चैप्टर एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है या फॉर एग्जाम्पल 3D कोऑर्डिनेट जो बार बार करना पड़ता है, मे बी नॉट डिफिकल्ट लेकिन क्योंकि भूल जाते हैं इसलिए करना पड़ता है, हो सकता है 10 बार किया हो। तो इट इज वेरी डायनेमिक, यू हैव टू डिसाइड कि ये वाला चैप्टर मुझे ईजी लगता है, चार बार हो गया अब तो चीज़ें याद है, एक बार पलट लिया, वो कॉन्फिडेंस आपके अंदर आता जाएगा जैसे जैसे आप सिलेबस में आगे बढ़ेंगे। तो यू विल नॉट से कि मैं 1 से लेकर 13 तक ही शुरू करूंगा, जब भी 1 शुरू करूंगा तो 13 तक जाऊंगा ही। आप बोलेंगे मैं 1 करूंगा, 6ठा करूंगा, 5वां करूंगा, बाकी मुझे आते हैं, लेकिन 5-6 iterations तो कम से कम लगेंगे। डिपेंडेड ऑन, इट डिपेंड्स ऑन द टाइम ऑफ द ईयर, जब टेस्ट सीरीज चल रहा होता था तो वीकली हो जाता था, जैसे प्रीलिम्स के पहले 2 महीने हैं तो नहीं होता था रिवीजन क्योंकि मैं प्रीलिम्स की तैयारी कर रहा होता था। व्हाट इज दिस फेज? देखो फर्स्ट अटेम्प्ट में अभी इज सितंबर, हमारे समय में तो अभी टेस्ट सीरीज चल रहा होता था, तो आई यूज्ड टू रिवाइज एवरी वीक। जैसे जस्ट आफ्टर मेंस की बात अगर कर रहे हो तो 1-2 महीने नहीं भी करते थे, जस्ट आफ्टर मेंस थोड़ा इंटरव्यू की भी तैयारी करनी होती है, घर को के आना होता है। तो वही द डॉक्ट्रिन ऑफ फियर, जब डर लगता है तो कर लो एक बार, बिकॉज यू एट द एंड ऑफ द डे यू वॉन्ट टू बी हैप्पी। अगर डर लग रहा होगा कि मैथ छूटा हुआ है, तो यू कैन नॉट बी हैप्पी, तो बिकॉज यू वॉन्ट टू बी हैप्पी, तो जिनमें डर लग रहा है वो कर लो फिर से एक बार रिवाइज। यार ये बहुत कम ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, तो टाइम इसलिए भी कम होता है क्योंकि एक तो वंस यू हैव डिसाइडेड कि ये क्वेश्चन करना है फिर तो इट इज़ इजी कि ये क्वेश्चन करना है, लेकिन टू डिसाइड कि ये क्वेश्चन करना है कि नहीं करना है दैट ऑल्सो टेक्स टाइम। तो मैं कई बार रफ में सॉल्व करता था कि ये डूएबल है भी कि नहीं है, एंड दैट यू हैव टू डू। कई बार ऐसा भी होता था कि 5 मिनट लगा दिया किसी क्वेश्चन पर, फिर लगा कि नहीं हो सकता तो छोड़ दिया, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू चूज 5 of the best options दैट यू हैव। 5 क्वेश्चन ऐसे करने हैं जो आपको अच्छे से आते हैं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि टेस्ट सीरीज में भी आप टाइमर लगा के बैठिए। ऐसा नहीं है कि मैं क्वेश्चन पहले चूज कर लूंगा फिर टेस्ट सीरीज 3 घंटे में बस आंसर करूंगा। ऑल दैट एक्सरसाइज कि कौन सा क्वेश्चन करना है कौन सा नहीं करना है, कौन सा लगा कि पहले हो जाएगा फिर अटक गए बाद में जाके, वो भी आपको उस 3 घंटे के अंदर ही डिसाइड करना है। और क्योंकि मैं 3 घंटे से भी 15 मिनट कम इसलिए बोल रहा हूँ कि उसमें बीच में कोई साइन करने वाला आ जाता है, कभी अटेंडेंस शीट आ जाती है, कभी कुछ हो गया, तो इसलिए ट्राई टू डू इट 10 मिनट कम कर लो, 15 मिनट कम कर लो, उसमें करने की कोशिश करो। That is why it becomes so time constrained and difficult. Otherwise, the paper is not very difficult. I think that is all. देखो books में क्या है, there are standard books, ठीक है, कृष्णा series के आते हैं, राय सिंघानिया का आता है, लेकिन I would say because जो starting या गैलियन आता है तो books के चक्कर में अभी मत पढ़ो, क्योंकि बुक्स बहुत वास्ट होते हैं, दे डोंट डायरेक्टली केटर टू यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन एस्पिरेंट्स।
अगर गैलियन ने कोई अंग्रेज राइटर ने लिखी है तो वो उसने तो टॉपिक के लिए लिखी है कि एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा कोई अच्छे से समझ जाए, वो उसने ये नहीं सोचा है कि यूपीएससी एग्जाम में कैसा आएगा। तो आई वुड सजेस्ट कि अगर स्टार्ट कर रहे हो तो स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल से करो, क्योंकि यहाँ पे मतलब जो भी स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल है वहाँ किसी टीचर ने बैठ के सोचा होगा कि ये आया है कि नहीं आया है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है कि नहीं है। तो वंस एक बार स्टैंडर्ड कोचिंग मटेरियल कर लो, उसके बाद इफ़ यू स्टिल फील जैसे एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा में आपको लगता है कि नहीं यार ये कोचिंग मटेरियल उतना मज़ा नहीं आया, क्वेश्चंस 50% 60% क्वेश्चन हो जाते हैं, कुछ क्वेश्चंस नहीं हो पाते हैं, आई वांट मोर, तब स्टैंडर्ड बुक्स करना। मतलब अदरवाइज स्टैंडर्ड बुक्स के चक्कर में अगर पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा करने में, काफ़ी मोटी मोटी किताबें होती हैं। मैंने जो मैंने बताया वही किया था, फिर बाद में बुक्स भी किए थे क्योंकि मैंने दो अटेम्प्ट दिया था। तो पहले अटेम्प्ट में तो मोस्टली मैंने बस मटीरियल किया था, फिर बाद में मुझे समझ में आया कि जो मटेरियल मेरे पास था वो भी टोटल नहीं था, मैं बस 70% ही मटेरियल था मेरे पास और मैं वही पढ़ के चला गया था। तो सेकेंड अटेम्प्ट में मुझे ये भी समझ में आया कि मटेरियल भी और है कुछ, तब तक थोड़ा कमांड ऑफ द सिलेबस भी आ जाता है तो मटेरियल तो आप जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद आप स्टैंडर्ड बुक्स फॉलो कर लेते हैं। आई गेस दैट इज इट। ठीक है, इट वॉज वेरी नाइस टॉकिंग टू यू, and mathematics is a very good optional. I hope all of you succeed with whatever, however much marks you want. Best of luck. Okay. I email ID I'll give you. utsavkaushal7@gmail.com, UTSAVKAUSHAL7@gmail.com